Go. बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज भी प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग काल बैशाखर तांडव आज यही सब जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाथी तबे नाथी चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज गतकाली मध्यरात्रि कालबैशाखर तांडव देखिले लोके ट्विन सिटी प्रबल वर्षा सहित पवन बही राजधानी भुवनेश्वर कटक सहित विभिन्न स्थान में राति वज्रपात सहित प्रबल वर्षा होती प्राय 2 घंटा धरी वर्षार जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ते तेज तलिया अंचल पानी जमी रही लोके हैरान होती झड़ वर्षार केतक जगार गछ भांगी जाइए भुवनेश्वर में सर्वाधिक 76.8 मिलीमीटर वर्षा होता सूचना रही पारादीप में 51.4 पुरी में 37.8 बालेश्वर 35 और चांदपाल 32 मिलीमीटर वर्षा होती विशेषकर उपकूल में तांडव रची कालबैशाखी पाणीपाग विभाग आज भी मध्यम प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर आज 15 रु अधिक जिले में घड़घड़ी सहित वर्षा संभावना रही एसबू जिला को येलो अलर्ट भी जारी कर तेज राजधानी भुवनेश्वर कटक सहित विभिन्न स्थान में गतकाली राति वज्रपात सहित प्रबल वर्षा रेकर्ड कर उपकूल स्थिति समस्त जिला और तत्सलग्न जिलागुड़िक प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर सहित अभ्यंतरण ओडिशा में प्रबल वर्षा संभावना रही पाणीपाग कही तेज जाजपुर भद्रक बालेश्वर मयूरभंज आदि जिलागुड़िक येलो अलर्ट जारी कर घड़घड़ी सहित एठारे प्रबल वर्षा संभावना रही वर्षा समय एठारे 40 रु 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिपारे तेज एथि तापमात्रा विशेष परिवर्तन घटना केवल 2 रु 3 डिग्री तापमात्रा परिवर्तन हो पारे तेज दक्षिण में रायगड़ा कंधमाल गंजाम गजपति बौद्ध जिले में वर्षा संभावना रही अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर कटक खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर मयूरभंज सुंदरगढ़ आदि जिले में वर्षार संभावना रही याछड़ा अन्य जिले में हाल्का मध्यम धरण वर्षा सहित 30 रु 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा संभावना रही।